फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे बहुत अच्छा चीज़, क्या छींकना अच्छा होता है। तो उससे पहले हम लोग आपको थोड़ा स्नीजिंग का वीडियो दिखाते हैं, जो आपको कर देगा एकदम झकाझक। देखिए कितना सुंदर छींक रहा है। चलिए देखते क्या ये छींक पा रहा है। बहुत ही गंदा छींका है। चलिए एक अच्छा हमेशा छींकते वक्त रुमाल नाक में रखा कीजिएगा, क्योंकि ये अच्छा होता है। Bless you. Thanks. देखिए कितना सुंदर छींक रहा है सब। चलिए और भी छींकने का वीडियो देखते हैं। देखिए इसमें बहुत सुंदर सा छींकेगा इसमें। I bet I can make you sneeze in the next 6. तो देखिए छींकना, क्या छींकने का बेनिफिट। अब हम लोग छींकने का बेनिफिट देखेंगे। तो इसके लिए हम लोग को जाना होगा गूगल पर। गूगल सर्च पे हम लोग जाके देखेंगे। देखिए छींकने से हम लोग को ब्रेन, हार्ट सब में फ़ायदा होता है, इसलिए छींकना बहुत ज़रूरी है। छींकने के कई फायदे हैं। शरीर से हानिकारक कणों जैसे धूल, बैक्टीरिया को बाहर निकालना, शरीर की सफाई, सुरक्षात्मक क्रिया, एलर्जी में राहत। तो ये सब है छींकने के फायदे। चैनल पे बने रहेगा और जाते जाते मेरे छींकने का वीडियो देखते जाइएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।